चिड़िया हो गई पागल, चिड़िया हो गई पागल। बरसात का मौसम तो अभी शुरू भी नहीं हुआ और तैयारियां ऐसे कर रही है जैसे आज ही बारिश शुरू होने वाली है। कौवे भैया आ जाइए, मैं तो कहती हूँ आप भी दाना इकट्ठा कर लीजिए। बारिश आ गई तो नदी में पानी इकट्ठा हो जाएगा और वो सारा अनाज खराब हो जाएगा। फिर तुम बारिशों के मौसम में भूख से मरोगे। कालू, सबसे निकम्मे हो इस जंगल में तुम। बारिश आज ही शुरू हुई है और हमारे घर में एक दाना भी नहीं खाने के लिए। दूर किसी जंगल में तमाम परिंदे बहुत हंसी खुशी अपनी जिंदगी गुजार रहे थे। बारिशों का मौसम करीब ही था, लेकिन अभी बारिशें नहीं हो रही थीं। तमाम परिंदों को दाना बहुत अच्छे से मिल रहा था, इसीलिए किसी भी परिंदे को आने वाले वक्त की कोई फिक्र न थी। उसी जंगल में एक स्वीटी चिड़िया रहा करती थी, जो बहुत मेहनती और बहुत खूबसूरत चिड़िया थी। न जाने क्यों हर वक्त वो इसी फिक्र में रहती कि जंगल से कहीं पानी और दाना ख़त्म ना हो जाए, और वो इसी सोच में सोचते सोचते बहुत परेशान हो जाती और फिर वो तोते के पास जाती है। तोते भैया, आपको पता है बारिशों का मौसम करीब ही है और हम क्यों ना बहुत सा दाना लाकर अपने अपने घरों में इकट्ठा कर लें। आपको तो पता है ना, बारिशों में हमें कहीं से दाना नहीं मिलता। कल मैं गई थी पहाड़ों की तरफ, वहाँ पर नदी है ना जो, वो सूख गई है और उसमें बहुत सा दाना है। अगर बारिश हो गई तो वो नदी पानी से भर जाएगी और सारा दाना भी खराब हो जाएगा और तबाह हो जाएगा। चिड़िया, अब मौसम बदल गए हैं, बारिशें हो भी सही तो 1-2 दिन ही होती हैं। अब कहाँ इतनी लंबी बारिशें चलती हैं। वो नदी बहुत दूर है, हमसे तो नहीं जाया जाता इतनी दूर। ठीक है तोते भैया, जैसे आपकी मर्जी, लेकिन मुझे तो बहुत डर लग रहा है बारिशों के लंबा अरसा चलने की वजह से। और फिर चिड़िया वहाँ से चली जाती है और फिर स्वीटी चिड़िया सीधा कालू कौवे के पास जाती है। कौवे भैया, मैं बहुत परेशान हूँ। क्या हुआ है स्वीटी चिड़िया, तुम तो हर वक्त ही परेशान रहती हो। कौवे भैया, अगर बारिश हो गई तो हम सब दाना कहाँ से लेंगे। पहाड़ों वाली नदी में बहुत सा अनाज उगा हुआ है और अगर बारिश आ गई तो उसमें सारा पानी भर जाएगा और वो अनाज भी तबाह हो जाएगा। आप अगर मेरे साथ चलें तो हम दोनों मिलकर वो सारा अनाज अपने अपने घोंसलों में इकट्ठा कर लेते हैं और फिर बारिशों के मौसम में हमें कोई भी फिक्र ना होगी। बहुत दूर की सोच रखती हो तुम चिड़िया रानी। हम तो इतनी दूर नहीं जा सकते, वो नदी तो बहुत दूर है, इतनी दूर कैसे जाए कोई। और तुम अपनी फिक्र किया करो, हर रोज आ जाती हो हमें नए नए भाषण देने। और चिड़िया वहाँ से चली जाती है और फिर स्वीटी चिड़िया बहुत उदास होकर अपने घर वापस ही आ जाती है। मेरी तो कोई नहीं सुनता, न जाने ये परिंदे क्यों नहीं फिक्र करते अपनी। अगर बारिश ज़्यादा दिन चली तो ये दाना कहाँ से लेंगे। मामा, आप क्यों परेशान हैं? अगर मैं आपके साथ चलूं, हम दोनों मिलकर वो दाना ले आए यहाँ पर। मैं दाना इकट्ठा करके रखूँगा और आप उठा उठा कर घर ले आइएगा। हाँ मेरे बेटे, मेरा बेटा बहुत समझदार है। चलिए मामा, चलते हैं फिर। और फिर वो दोनों माँ बेटा नदी पर दाना इकट्ठा करने चले जाते हैं। प्यारे दोस्तों, क्या आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है? और घंटी के आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। मम्मा, यहाँ पर तो बहुत सा अनाज है। हाँ बेटा, नदी सूखी हुई है ना, अगर बारिश आ जाए तो इसमें पानी भर जाएगा और ये सारा अनाज भी खराब हो जाएगा। और फिर वो दोनों माँ बेटा अनाज को इकट्ठा करना शुरू करते हैं। मामा, मैं सारा दाना इकट्ठा करता हूँ, आप ऐसा कीजिए कि इकट्ठे किए हुए दाने को घर रखाइए। ठीक है बेटा। और फिर स्वीटी चिड़िया का बेटा दाना इकट्ठा करता है और चिड़िया इकट्ठे किए हुए दाने को अपने चोंच के जरिए अपने घर पहुंचाती है। चिड़िया हो गई पागल, चिड़िया हो गई पागल। बरसात का मौसम तो अभी शुरू भी नहीं हुआ और तैयारियां ऐसे कर रही है जैसे आज ही बारिश शुरू होने वाली है। और स्वीटी चिड़िया कालू कौवे की बात सुनी अनसुनी कर देती है और आगे चली जाती है।
और स्वीटी चिड़िया वो दाना अपने घोंसले में रखकर वापस जाती है तो वो कौवा वहीं पर ही बैठा होता है। कौवे भैया आ जाइए, मैं तो कहती हूँ आप भी दाना इकट्ठा कर लीजिए। बारिश आ गई तो नदी में पानी इकट्ठा हो जाएगा और वो सारा अनाज खराब हो जाएगा, फिर तुम बारिशों के मौसम में भूख से मरोगे। जाओ जाओ चिड़िया, तुम ही करो पहाड़ों की सैर, मुझे कोई ज़रूरत नहीं जलील होने की। और चिड़िया फिर से उड़ जाती है। मामा देखिए, मैंने सारा अनाज एक जगह पे इकट्ठा कर लिया है। अब मैं भी आपके साथ उठाकर घर ले जाता हूँ। और फिर वो दोनों माँ बेटा इकट्ठा किया हुआ अनाज अपने घर की तरफ लेकर चले जाते हैं। और ऐसे ही वक्त गुजरता रहा। फिर एक दिन सुबह सुबह आसमान पर गहरी घटाएं छा गईं और ऐसे लगने लगा जैसे दिन नहीं रात हो। और फिर बहुत तेज़ बारिश शुरू हो गई। मामा ये बारिश कितनी अच्छी लग रही है ना। हाँ बेटा, बारिश भी तभी अच्छी लगती है घर में खाना पीना आम हो। और फिर वो दोनों माँ बेटा बातें करते करते बारिश से लुत्फ़ अंदोज़ होने लगे। और ऐसे ही सुबह से शाम हो गई और बारिश कम होने की बजाय और बढ़ती गई। कालू, सबसे निकम्मे हो इस जंगल में तुम। बारिश आज ही शुरू हुई है और हमारे घर में एक दाना भी नहीं खाने के लिए। सुबह ही तो खाए थे तुमने मकई के दाने, तुम्हारा पेट है या कुआं? अब बारिश ज़रा कम होगी तो ला दूंगा तुम्हें कुछ खाने के लिए। अब तो मैं किसी के घर से चोरी भी नहीं कर सकता, क्योंकि बारिश के मौसम में तमाम परिंदे अपने अपने घर पे ही रहते हैं। और फिर सारी रात बारिश होने की वजह से हर तरफ पानी ही पानी इकट्ठा हो गया था। बहुत भूख लगी है। अगर स्वीटी चिड़िया की बात मानी होती तो आज भूख से बुरा हाल ना होता मेरा। और फिर ऐसे तोता स्वीटी चिड़िया के पास चला जाता है। स्वीटी आप ही मेरी मदद करो, मैं भूखा हूँ। कल से बारिश शुरू हुई है और मैंने कुछ भी नहीं खाया। तोते भैया आप अंदर आ जाइए। आपको पता है पहाड़ों वाली नदी में बहुत सा दाना था। अगर हम सारा इकट्ठा करते तो पूरा साल हमने घर बैठकर खाना था, लेकिन आपने किसी ने भी मेरी बात नहीं मानी और अब देख लिया ना नतीजा। हाँ हाँ चिड़िया, हमें माफ़ कर दो। तुम सही ही कह रही थी, लेकिन हमने बहुत गलती की तुम्हारी बात ना मानकर। कोई बात नहीं तोते भैया, आप परेशान ना हो, आप ये दाना ले जाएं। और फिर स्वीटी चिड़िया तोते को दाना दे देती है और वो लेकर चला जाता है। और उधर कवि का भूख से बुरा हाल था। कालू कौवे, मैं सच बता रही हूँ, अगर अब मैंने थोड़ी देर कुछ और ना खाया तो मैं सच में ही मर जाऊंगी। मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है। और फिर आखिरकार कालू कौवा अपनी अकड़ और घमंड को छोड़ देता है और स्वीटी चिड़िया के पास दाना लेने चला जाता है। स्वीटी आपी, कवि बहुत भूखी है कल से, और वो कह रही है कि अगर मैंने थोड़ी देर कुछ और ना खाया तो मैं भूख से मर जाऊंगी। आप प्लीज़ कोई दाना दे दें हमें खाने के लिए। तो कौवे भैया आप पहले क्यों नहीं आए मेरे पास? मैं तो सब परिंदों को ही दाना दे रही हूँ। तमाम परिंदे दाना लेकर जा रहे हैं। ये लीजिए, ले जाइए और जल्दी से कवि को खिला दीजिए। और फिर कौवा दाना लेकर स्वीटी चिड़िया से चला जाता है। ये कालू कौवा कभी नहीं सुधरेगा।